Assalamu alaikum everyone. Assalamu alaikum Bushra. You can unmute yourself. Yeah. Assalamu alaikum Sahaba. Assalamu alaikum everyone. So our scholars are in mute. We will unmute them once the session is over so that there is no, you know, break in the flow of the session. We'll take the questions towards the end of the session. Welcome scholars. Okay. Welcome to this session of careers in banking and finance. For today, the speaker for the session is Mrs. Bushra Jami. Bushra Jami is currently serving as the Assistant Vice President in Kashmir Circle of the HDFC Bank. Bushra has done her schooling from Kashmir, and she has then done her MBA from Kashmir University. Immediately after completing her MBA from the Kashmir University, she joined MetLife Insurance for a brief period of about a year and a half. And after that, in 2007, she started her career as a banker. She started as a trainee and then worked as a branch manager for 6 years. And currently, she is working as the Assistant Vice President in the HDFC Bank in the Kashmir Circle. Thank you, Bushra, so much for coming on board for doing this session. We know you have a very busy schedule and a family to look after as well. So thank you so much for being here, and over to you for the session. Thank you for the introduction, Saiba. What do you want me to continue the session in English, or should I continue in any language I want? Because I want it to be useful to everybody. I want to speak in a language everybody can understand. I think Urdu with a mix of English somewhere is fine. I think Urdu majorly will work. Okay, great. Thank you, Saiba. Thank you, everybody, for having me here. It's a pleasure to be talking to all of you, because I know at this age, the age that you guys are in, when you are looking for options, when you're looking for career options, and when you're thinking about how your future is going to be, there's so much of energy in all of you, and there is so much you look forward to. And I think agar main thoda bhi kuch help kar sakti hu aap mein se kisi ki, it will be an honor. Mere bahut fakhr ki baat hogi wo. That said, ab main apne bare mein kuch kehti hu. Waise sahiba ne sab kuch kaha hai, to but ye hai ki main presently, if you talk to Bushra Jami, she's a banker. But before that, when I grew up, I had school. Meri sari schooling Kashmir se hui hai. Aisa nahi hai ki main kahin bahar se padhi hu. Maine apni sari schooling Kashmir se ki hai. Uske baad meri graduation bhi Kashmir se hui hai. Uske baad mera MBA bhi Kashmir se hi hua tha. Jaise sahiba ne aap logon ko bola. Acha. When while doing my MBA,
मैंने कोई ऐसा सोचा नहीं था कि मैं बैंकिंग में जाऊंगी, क्योंकि ऑनेस्टली स्पीकिंग कश्मीर में द रियलिटी ऑफ कश्मीर इज हम लोगों के पास बहुत कम एवेन्यूज होते हैं कुछ करने के लिए, इन द सेंस कि कोई इंडस्ट्री खास है नहीं, कोई बैंकिंग सेक्टर उतना ह्यूज है नहीं, या कोई भी उतनी बड़ी कंपनीज यहाँ नहीं आती हैं. वी हैव टू मेक द बेस्ट यूज ऑफ जो हमारे पास है, और मुझे लगता है कि कश्मीरियों ने वो सीखा है, कश्मीर के बच्चों ने वो सीखा है. जितना कम है कोई प्रॉब्लम नहीं है, जितना उसमें से निकाल निचोड़ सकते हो वो उतना निचोड़ के हम लोग आगे बढ़े हैं. एंड आई एम श्योर कि आप में से भी बहुत सारी बच्चियां बच्चे ऐसे होंगे जो जितना कुछ आपके पास है उसमें से यू विल डू द बेस्ट आउट ऑफ इट. सो ऐसा कोई मैंने सोचा नहीं था कि मैं पर्टिकुलरली बैंकिंग में जाऊंगी. हाँ, मेरे हमारे उन दिनों उतना कोई व्हाट करियर ऑप्शंस थे भी, इन द सेंस की कोई कंपनीज तो बैंक में आती नहीं थी एमबीए के टाइम पे. एमबीए के टाइम पे कोई ज्यादा उतनी कंपनीज आई नहीं कि जो हमारी कैंपस प्लेसमेंट करे. देयर वर अ कपल, एक उनमें से एचडीएफसी था एंड एक उनमें से मेटलाइफ था. सो फ्यू ऑफ माय फ्रेंड्स वेंट इन टू मेटलाइफ इंश्योरेंस, व्हिच वाज मेटलाइफ इंश्योरेंस एट दैट टाइम, एंड इट वाज स्टिल को-पेरेंटेड बाय मेटलाइफ इंश्योरेंस जो उनका इंटरनेशनल डिविजन अमेरिका में है. तो उनके साथ फिर उसके बाद ब्रेकअप हुआ था. सो दे केम टू द डिपार्टमेंट ऑफ मैनेज बिजनेस एंड मैनेजमेंट स्टडीज इन यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर, एंड आई वाज आस्क्ड टू कम अप फॉर एन इंटरव्यू जो अल्लाह के रहम से मैंने क्वालिफाई किया. एंड आउट ऑफ द 43-44 स्टूडेंट्स अबाउट 6 ऑफ अस वर सिलेक्टेड फॉर 4 फॉर एचडीएफसी बैंक, नो 5 फॉर एचडीएफसी बैंक एंड आई वाज सिलेक्टेड फॉर मेटलाइफ. So after that, MetLife में बहुत brief span था मेरा. I went on to go to through my references obviously because some of my colleagues had joined, some of my batchmates had joined HDFC. उन्होंने मेरा मुझे अपना reference देके मुझे HDFC में ले लिया. जब मैंने HDFC join किया तो मैं एक management trainee थी. I am not ashamed to share that मेरी तनख्वाह 6,000 रुपये थी. और and while I'm talking about it, please do not ever feel मैंने बहुत कम तनख्वाह है मेरी इसलिए मैं काम नहीं करूंगा. ऐसा कुछ भी नहीं होता है. 6,000 रुपए से मैंने काम स्टार्ट किया है और उसके बाद धीरे धीरे हार्ड वर्क, मेहनत, लॉट ऑफ एफर्ट, आई पुट अ लॉट ऑफ एफर्ट इन माय करियर व्हाइल आई वाज इन एचडीएफसी बैंक एंड आई स्टिल एम. बहुत मेहनत की और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत आगे बढ़े. From a trainee, I went on to become a branch manager, and right now I'm pursuing to become a cluster head in HDFC Bank. Right now I'm kind of training for that. So that having said, अब आप लोग मुझे ये पूछ सकते हो कि बैंक क्या है, क्या कर रहे हो आप इस बैंक में. मुझे नहीं पता, but साहब, while I'm, can I make the session a little interactive? Can I ask some of them to unmute and ask me about what they, I want to ask them what they know about a bank. Hello? So what we can do, yeah. So what we can do is that we can ask them to write in the chat box because of some technical issues and for the safety of the Zoom, we can't do that because, you know, they're sometimes the... Okay. You know, once we mute someone, they fiddle with the presentation or, you know, there are some issues that can come up. So what we can do is we can put it in the chat box and then you can, you know, we can ask them to write their questions on the chat box and then we can address them. One is chat box, and I actually wanted to make the session interactive. I just wanted to understand how many of them know what a bank is. Yeah, so, callers, you can write it. If any of you knows what a bank is, कोई basic idea के bank में क्या होता है, अगर आप लोगों को पता हो गया तो क्या आप मुझे बता सकते हैं? I'll wait for a minute or so, not more than that. Is that okay? Yeah. आप लोग अपने आंसर्स अबाउट व्हाट अ बैंक इज, व्हाट यू नो ऑफ अ बैंक, यू कैन राइट एंड टाइप देम इन द चैट बॉक्स. आई थिंक
Rukhsana and Farah Fayaz have said that bank is a financial institution, and Rukhsana has said it's a public place where exchange of money is done. Absolutely right. Bank is a financial institution. It's a financial institution where everybody comes in, all the people who want to open some kind of an account, say deposit, I should say, a saving deposit, a current deposit, a fixed deposit, who want to open this kind of an account with the bank. Yeah, iske alawa, if somebody wants to ask for money, credit, loans, mujhe gaadi ke liye loan chahiye, mujhe padhai ke liye loan chahiye, ya mujhe credit card chahiye, aisi sab cheeze bank institution mein hoti hain. So bank mein hum log kya karte hain, we accept deposits from saving, current, fixed and recurring from the public for the purpose of lending and investing. Jab aap bolenge lending ka matlab hai लोन्स देना लोगों को. जब किसी ने मेरे पास पैसा रखा, मेरे अकाउंट में पैसा रखा, तो मैं उस अकाउंट के पैसे का क्या करूंगी, अपने पास तो नहीं रखूंगी ना. मैं वो उन लोगों को देती हूँ जो नॉट मी एज आई एम टॉकिंग फिगरेटिवली. द बैंक, व्हाट डज इट डू विद द डिपॉजिट दैट इट गेट्स फ्रॉम सेविंग इन करंट, इट ट्राइज टू इट लोन्स इट आउट टू पीपल हु नीड मनी. सो यू विल से व्हाट काइंड ऑफ अ लोन, किसी को गाड़ी जरूरत है, हाँ, किसी को ट्रक जरूरत है, किसी को अपने बिजनेस में चाहिए पैसा इन्वेस्ट करने के लिए, किसी बहुत बड़ी फर्म को एक मेजर लोन लेना है क्योंकि उसको एक अपनी ब्रांच, अपनी दे हैव टू ब्रांच आउट, ठीक है. या एक तो हम ये करते हैं, दूसरा हम क्या करते हैं, देन इसके बावजूद, इस लेंडिंग के बावजूद भी हमारे पास पैसा रहता है, उस पैसे का हम क्या करते हैं, हम वो गवर्नमेंट को देते हैं. नॉट जस्ट गवर्नमेंट, वी ऑल्सो गिव देम टू बिग बैंक, बिग इंस्टीट्यूशंस. सो we give usually to government, we lend them for the securities, theek hai. Hum unko kya kehte hain ki ye sab ek ye lending aur investment sab ek interest rate pe hota hai. Lending pe jab hum lete hain to aap samajh sakte hain ki aap jab I don't know, aap mein se kisne ne ek scooty ka loan liya hoga ya gaadi ka loan liya hoga ya ghar banane ke liye loan liya hoga, us loan ke against se maine kisi ko 1 lakh rupaye diya, hum usko uske against ek interest lete hain. और इसी तरह इन्वेस्टमेंट्स में भी होता है, जब कोई गवर्नमेंट को हम पैसे देते हैं, अपने पैसे उनके पास रखते हैं, तो हम उनसे कहते हैं कि अब आप हमें इंटरेस्ट दे दो इसके ऊपर से. हमने गवर्नमेंट को फॉर एग्जांपल 10 लाख रुपए दिए, विच इज ऑफकोर्स ये बहुत बड़ी रकम होती है, हम 10 लाख रुपए देते हैं, हम उनको बोलते हैं कि आप उसके एवज में हमें कुछ इंटरेस्ट दे दो उसके ऊपर, जैसे फिक्स डिपॉजिट पे होता है आम लोगों के लिए. बिल्कुल वैसे ही हम, इसके अलावा बैंक्स आजकल क्या करते हैं, ये पहले ही तो बैंक का कोर काम है, इसके अलावा बैंक एक और काम करता है. बैंक आजकल आपको सेफ्टी डिपॉजिट लॉकर्स देता है जिसमें लोग अपना सोना रखते हैं, या हम लोग थर्ड पार्टी प्रोडक्ट्स हम कहते हैं कुछ प्रोडक्ट्स जो जैसे बैंक के साथ अफिलियट हो जाते हैं, इंश्योरेंस कंपनीज, जैसे कि आपने देखा होगा जेके बैंक में आता है पीएनबी मेटलाइफ, PNB MetLife Life Insurance Company. So it's kind of it's a partnership between a bank and and another financial institution which happens to sell third party products like insurance, general insurance, health insurance, ये सब चीजें. उसके अलावा आजकल बैंकों का एक और काम है, currency exchange. अब आप बोलेंगे currency exchange क्या होता है, currency exchange होता है retail forex. आप में से I don't know how many of you know that. बैंक असिस्ट करता है उन लोगों को जो बाहर हैं, यहाँ इंडिया में पैसे भेजने के लिए, और हिंदुस्तान में जो लोग हैं अगर वो किसी और को पैसे भेजना चाहते हैं तो वो उसमें भी असिस्ट करता है. तो इसके एवज में भी बैंक अपना एक कमीशन रखता है. सो दिस इज हाउ द बैंक अर्न्स प्रॉफिट्स, इट लेंड्स ऑन अ सर्टेन इंटरेस्ट रेट, इट इन्वेस्ट्स ऑन अ सर्टेन इंटरेस्ट रेट, इट इन्वेस्ट इन थर्ड पार्टी प्रोडक्ट्स, अगेन हमें उसका कमीशन मिलता है. फिर एक करेंसी एक्सचेंज होता है बाकी कंट्रीज के साथ, अगेन उसमें एक हमें उसका एक कमीशन मिलता है. और सेफ्टी डिपॉजिट लॉकर्स जो हमारे होते हैं, हम वो उसके लिए चार्ज करते हैं लोगों को. सो दीज आर द बेसिक थिंग्स दैट अ बैंक डज. सो बैंकिंग, बैंक इन इज अ पर्टिकुलर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन विच हेल्प्स यू इन ओपनिंग अकाउंट्स, ऑल काइंड्स ऑफ अकाउंट्स, फॉर द पर्पस दैट इट कैन लेंड टू सम पीपल. And it can invest somewhere. Plus, it will also give you certain other assistances like buying of third-party products, currency exchange, or safety deposit locker.
सो ये सब बैंक के बारे में था. व्हाट अ बैंक एक्चुअली डज इन प्रेजेंट डे, आजकल का मॉडर्न बैंकिंग यही सब कुछ करती है. इसके अलावा रिटेल, अब आप बोलेंगे बैंकिंग में क्या क्या होता है. बैंकिंग बैंक्स में बहुत डिपार्टमेंट में होते हैं जिनमें आप रिक्रूट हो सकते हो बैंक्स के वेरियस डिपार्टमेंट्स में. उन डिपार्टमेंट्स में सबसे पहला है रिटेल ब्रांच बैंकिंग. रिटेल ब्रांच बैंकिंग है कि आप ब्रांचेस देखते हो बैंक की कहीं पे भी, HDFC, PNB, SBI, JNK बैंक, एक्सिस बैंक, रिटेल का काम करते हैं. रिटेलिंग मतलब ये इंडिविजुअल कस्टमर्स को केटर करते हैं. मतलब जब मैं ब्रांच में बैठती हूँ तो मैं रिटेल ब्रांच बैंक का हिस्सा हूँ. उसमें मैं कैश पे बैठता है, वेलकम जो कस्टमर सर्विस के लिए बाहर बैठा होता है, या उसमें जो कस्टमर्स को पिच करता है सेविंग फीचर्स है हमारे अकाउंट्स के और आपको हमें ये सब क्यों लेना चाहिए हमसे. सो रिटेल ब्रांच बैंकिंग का काम यही है, सेविंग अकाउंट, करंट अकाउंट खोलना, लोगों को लोन के लिए अप्रोच करना. अगर किसी को लोन जरूरत है आप हमारे से आके लोन लीजिए. सो रिटेल ब्रांच बैंक. हेलो, is my voice breaking? Yeah, actually Hello? The internet is not actually the internet is not stable, that's why. Could you please repeat the retail branch banking part? So I will. So, I was talking about retail banking kya hota hai. Maine I was saying that retail branch banking ब्रांच यूनिट्स होते हैं बैंक के. जैसे आप जहां जहां पे भी देखेंगे ना, JNK बैंक का एक ब्रांच है, से लाल चौक में है, हजरतबल में है, बरजला में है, रावलपुरा में है, अवंतीपुरा में है, बड़गाम में है. ये सब ब्रांच यूनिट्स को हम रिटेल ब्रांच बैंकिंग कहते हैं, जो इंडिविजुअल कस्टमर्स को केटर करते हैं. जो एक इंस्टीट्यूशन के बदले एक इंडिविजुअल को केटर करेंगे, हम उनको असिस्ट करते हैं रिटेल ब्रांच बैंकिंग में, अकाउंट खोलने में, लोन्स लेने में. ठीक है. अच्छा, अब रिटेल ब्रांच बैंकिंग में किस तरह का स्टाफ लिया जाता है. जैसे आप देखते हो कैश पे बंदा बैठा है, या कोई बंदा लोन्स देख रहा है, एडवांसेस देख रहा है, कोई बंदा क्या कर रहा है, वो सिर्फ चेक्स ट्रांसफर कर रहा है, ये सब चीजें, या कोई सिर्फ कस्टमर सर्विस दे रहा है, ये सब चीजें रिटेल ब्रांच बैंकिंग में होती हैं. ठीक है. इसमें ये एक फेस है बैंक का, ये वो फेस है रिटेल ब्रांच बैंकिंग जिसमें आप बैंक को सब देख रहे हो. अदरवाइज the rest of the banking is like not visible to you, and it's vast it's a vast institution banking, but there's a face that you see of the bank is retail branch banking, individual customers ko jahan pe cater kiya jata hai. And I am sure ke aap log bhi bahut sari queues mein rahe honge, ठीक है, जहाँ पे रिटेल ब्रांच बैंकिंग में. यहाँ पे आप अगर अप्लाई करोगे तो आप बन सकते हो कैशियर, what we call teller, you can become a sales resource, you can become a branch manager, you can become a things like that, service manager, things like that. उसके बाद दूसरी चीज है wholesale banking. Okay, wholesale banking में क्या क्या होता है. Look, wholesale banking के लिए एक particular skill set चाहिए, probably people with accountancy will be considered more. जिन्होंने accountancy में किया होगा तो कोई भी सकता है 10+2 का भी जा सकता, मगर होलसेल बैंकिंग में ऐसा नहीं होता. होलसेल बैंकिंग का होता है ये वो चीजें हैं जो बड़ी दिग्गज जो होते हैं. जैसे विजय माल्या था, विजय माल्या को बहुत बड़ा बिजनेस खोलना था और उसको बहुत ज्यादा लोन चाहिए था, और एक बहुत बड़ी टीम बैठी थी वेरियस बैंक्स की, उन्होंने डिसाइड किया कि इसको कितना लोन हम दे सकते हैं. सो होलसेल ऑफ, उसमें आप कुछ स्पेशली चाहिए होगा. साहिबा, हेलो, बुशरा, योर वॉइस इज ब्रेकिंग अगेन. लुक्स लाइक आई कैन सी द टेक्स्ट फ्रॉम वेरियस पीपल. हेलो हेलो,
Can I disconnect and log in again? Yeah, can I disconnect and log in again? Yeah, you can do that. We'll wait for Bushra to log in again and see. Hello, Saiba? Yes. Am I audible now? Yeah, you're audible. Okay. So I was talking about wholesale banking. में हम क्या करते हैं कि हम बड़ी firms को usually loans देते हैं और उसके लिए हमें एक particular skill set चाहिए होता है. Accountancy बहुत जरूरी है उसमें और financial जिसको हम risk and control करते हैं वो you need to No, वो यूजुअली हम मास्टर्स में पढ़ते हैं when you do your masters you'll study that and that is something that you'll require while you're working with wholesale banking so that is wholesale banking I'm going to try to wrap it up as quickly as possible because I think have you have how much time Saiba we have a solid 40 minutes so okay solid 30 and I think we have already spent about 20 minutes on that Yeah, so okay. So that was wholesale banking. Then I'm going to go into operation department. Our operations ka jo department hai banking ka, wo responsible hota hai back end ke liye. Back end mein jitni bhi executions hoti hain, wo operations department mein karta hai. It's like the kya keh sakte hain work for jaise ants hoti hai na. You know, chintiyon ka jo ek workforce hota hai back end pe, wo sara work. वही करते हैं सब कुछ हम लोग तो फेस होते हैं लेकिन जब हमने अकाउंट ओपनिंग का फॉर्म भरा किसी बच्चे का अकाउंट खोलने के लिए किसी इंसान का अकाउंट खोलने के लिए हम वो बैक एंड पे भेजते हैं सो इमेजिन द टीम दैट एचडीएफसी वुड रिक्वायर फॉर से 5000 branches we have approximately 5000 branches across India how many people they will require for these back end operations will be responsible for account opening for credit cards for debit cards for underwriting of various forms ye sab back end pe hota hai aur ye sab wo ek to ye sab karte hain and they have to strictly adhere to the regulations that are laid down by the financial jo hamara regulatory guidelines hoti hain aur banking ka regulatory guideline kisi ko pata hai kaun de sakta hai india mein RBI, Reserve Bank of India, एक regulatory guideline देता है और हमें उसी के accordingly काम करना होता है
सब बैंक्स को उसके अकॉर्डिंग काम करना होता है. और जितनी भी हमारी बैकएंड की टीम्स हैं, दे नॉट ओनली हैव टू, जो उनका प्रोसेस होगा अकाउंट ओपनिंग का सिस्टम में, सिस्टम से बाहर, उसके अलावा दे हैव टू इंश्योर कि जो भी वो काम करें वो रेगुलेशन के दायरे में करें. दैट वॉज अबाउट ऑपरेशन डिपार्टमेंट. और उसके बाद हमारा ह्यूमन रिसोर्स लर्निंग एंड डेवलपमेंट टीम्स होते हैं जहाँ पे एक बंदा काम कर सकता है. ह्यूमन रिसोर्सेज टोटली रिस्पॉन्सिबल फॉर हायरिंग ऑफ पीपल. फिर उसके बाद उनको कहाँ पे प्लेस करना है, कौन किस जगह के लिए ठीक है, किसका टैलेंट इतना है, वो असेस करते हैं. एंड इट्स अ वेरी डिफिकल्ट थिंग टू डू. वो असेस करते हैं कि कौन सा बंदा किस जॉब के लिए बेस्ट है और कितना टैलेंट है उसमें, कि कितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी ले सकता है. उसके बाद इनका ह्यूमन रिसोर्सेज का एक सिस्टर कंसर्न है लर्निंग एंड डेवलपमेंट. लर्निंग एंड डेवलपमेंट टीम में क्या होता है, वी हैव ट्रेनर्स. वो हमको बैंक के बारे में, बैंक की प्रोसेसेस के बारे में टाइमली ट्रेन करते हैं. मतलब एवरी ईयर ऑल द पीपल इन द बैंक नीड टू अंडरगो, एटलीस्ट आई एम टॉकिंग अबाउट HDFC, आई विल नॉट नो अबाउट J&K बैंक. ऑल द पीपल इन द बैंक, जितने भी एम्प्लॉयज हैं, 2 लाख एम्प्लॉयज हैं, ऑल ऑफ देम नीड टू अंडरगो सम काइंड ऑफ अ ट्रेनिंग और लर्निंग एंड डेवलपमेंट ट्रेन. जो डिपार्टमेंट किसी भी बैंक इसका होगा, लर्निंग एंड डिपार्टमेंट किसी भी बैंक का होगा, वो इम्पार्ट करेगा ट्रेनिंग, कंटिन्यूअस लर्निंग, जो भी उनके रिसोर्सेज होंगे. So there's a chance that any of you may go into human resources, and this is what you will be expected to do. Then this is something that every bank is very scared of, that is audit and compliance. Audit ka matlab pata hai aap sabko, ha? ये तो हम सब बोलते रहते हैं आम लैंग्वेज में कि ऑडिट क्या होता है. ऑडिट वाले लोग क्या करते हैं, वो देखते हैं कि जो बैक एंड जो हमारी प्रोसेसेस हैं बैंक की इंटरनल, और जितनी भी रेगुलेटरी गाइडलाइंस हैं, RBI ने दी हैं, SEBI ने दी हैं, वो गाइडलाइंस हम लोग फॉलो कर रहे हैं कि नहीं. यूजुअली बैंक्स में क्या होता है, एक पूरा एक डिपार्टमेंट होता है. वो डिपार्टमेंट में क्या करता है, वो ब्रांचेस पे जाता है, बैक एंड ऑपरेशन डिपार्टमेंट्स में जाता है, और होलसेल बैंकिंग में जाके ये प्रोसेसेस चेक करता रहता है. इट्स अ वेरी हेक्टिक जॉब, बहुत ज्यादा ट्रैवल होता है क्योंकि ऑडिट की टीम यूजुअली स्मॉल होती है. बहुत ज्यादा हेक्टिक रहता है और इनको बहुत माइन्यूटली देखना पड़ता है, असेस करना पड़ता है कि कहाँ कहाँ पे गलती हुई है बैंक को. अब अगर इंटरनल ऑडिट टीम और कंप्लायंस टीम कुछ फेल हुई ना अपना काम करने में, तो जाके RBI पकड़ेगा बैंक को. सो दिस इज अ वेरी वेरी एनी जॉब इन ऑडिट एंड कंप्लायंस इज वेरी क्रिटिकल. इनफैक्ट आई हैव टू से दैट बैंकिंग इज अ वेरी क्रिटिकल जॉब. मैं आपको, आप लोगों के साथ ये शेयर कर सकती हूँ कि इट इज एज क्रिटिकल एज अ डॉक्टर्स जॉब. डॉक्टर में एक बंदा लाइफ सेव करता है, लेकिन जो बैंक में होता है वो पैसा सेव करता है. एंड ट्रस्ट मी, आफ्टर वर्किंग इन दिस इंडस्ट्री फॉर 13 years, आई हैव टू टेल यू बच्चों के लोग कभी कभी जान. सो बिफोर यू एंश्योर दैट यू हैव लॉट ऑफ इंटेग्रिटी, that you have zero tolerance for mistakes, because one mistake and it will mean that kisi ke paisa idhar udhar ho gaya, and it takes a lot of time to prove ki bank ne ye janbujh ke nahi kiya tha. So anybody, whoever wants to go into banking, has to keep this in mind. A lot of integrity, honesty and dedication needs to be there. ऐसा नहीं हो सकता है कि आप किसी के, बिकॉज इट्स द मनी इज इन्वॉल्व इन दिस ट्रांजेक्शन, और पैसे पे तो आप सब लोगों को पता है जान लेते भी हैं लोग. सो यू टू बी वेरी वेरी कॉशियस. एंड उसके बाद रेगुलेटरी कंप्लायंसेस अलग होती हैं. अगर किसी बैंक ने कुछ गड़बड़ कर दी, तो जितने भी बैंकिंग रेगुलेटरी बॉडीज हैं, SEBI हो या RBI हो या कोई भी और वो बॉडी हो, वो सब आके क्या करेंगे, बैंक को एक तो नुकसान हो जाएगा, ब्रांचेस बंद करवा देंगे, किसी प्रोडक्ट को बोल देंगे कि आप बंद करो, जैसे कोई अकाउंट बंद करो, कोई ये वाला चीज बेचना बंद करो, एंड वो बैंक के लिए बहुत नुकसानदेह हो सकता है. सो यू हैव टू बी वेरी कॉन्शियस. अच्छा, द लास्ट डिपार्टमेंट आई वांट टू टॉक अबाउट, एंड आई डोंट थिंक मोस्ट ऑफ अस विल गो इनटू ट्रेजरी, बिकॉज ट्रेजरी इज टोटली, जैसे हाउ शुड आई पुट इट, it's an independent assessment of the adequacy and compliance with the bank's established policy and procedure. So what does a treasury do?
ट्रेजरी क्या करता है, वो सेबी और आरबीआई और बाकी सब इंस्टीट्यूशंस के साथ लायजॉन रखता है और उनको किस रेट पे, आई डोंट नो हाउ मेनी ऑफ यू, आई डोंट वांट टू गो इनटू दैट डिटेल ऑफ सीआरआर एंड वो सब कुछ क्रेडिट रेशो के बारे में नहीं बोलना चाहती हूँ, वो सब उनके साथ डीलिंग होती है. या कोई बड़ी एफडीआई, किसी से जेके बैंक वांट्स टू पुट एन एफडी विद एचडीएफसी बैंक, उनके पास पैसा है, वो एचडीएफसी के पास पैसा रखना चाहते हैं और इंटरेस्ट रेट डिस्कस करना है कि कितना मिलना चाहिए क्योंकि ये करोड़ों का मामला होता है, तो वो सब ट्रेजरी डिसाइड करता है. सो दिस इज ऑल अबाउट द डिफरेंट डिपार्टमेंट्स ऑफ अ बैंक एंड देयर यू ऑल कैन अप्लाई. Is there any question up till now? Does anyone want to ask a question? I think we can move on for now and take the questions towards okay. the end if this call is happening. Okay. Now, अब आप बोलेंगे कि आपने banking कैसे join की? मैंने तो अपना बोल दिया interview. ठीक है? Usually private sector banks में ऐसे ही होता है. They come for an interview or they can और एड्स यूजुअली होते हैं या रेफरेंसेस के थ्रू हम लोगों को प्राइवेट सेक्टर में पता चलता है कि इंटरव्यू होल्ड हो रहा है, एन इंटरव्यू शेड्यूल फॉर वेरियस पोस्ट और लोग अप्लाई करते हैं. बट जनरली अगर कोई भी इंटरव्यू होगा उससे पहले तो बिफोर दैट आई ट्राई टू टेल यू कि आप लोगों की क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए. ऑनेस्टली स्पीकिंग एनीबॉडी कैन बिकम अ बैंकर. कोई ये नहीं लिखवा के लेकर आया होता है कि हाँ जी तुम बैंकर नहीं बन सकते हो क्योंकि तुम पैदा बैंकर नहीं होते हैं. कोई भी बैंकर बन सकता है, बस यू नीड टू हैव सर्टेन स्किल सेट्स. एक तो एजुकेशन क्राइटेरिया जो भी है वो है, यू हैव टू बी अ ग्रेजुएट ऑल द बैंकिंग सेक्टर जितना भी है, वो इनफैक्ट ऑल अक्रॉस फाइनेंशियल सेक्टर भी है, वो कम से कम आपको मांगेंगे कि 60% मार्क्स तो होने चाहिए ग्रैंड कर सकते हो. बट उसके बाद अगर आपने अप्लाई किया, अब अगर आप पब्लिक सेक्टर बैंक में अप्लाई कर रहे हो तो, और एक एज लिमिट हो 18 to 25, बियॉन्ड 30 इयर्स तो बिगिन योर करियर नहीं लेंगे. अगर कोई 30 से अबाव होगा और वो व्हिच आई एम श्योर नन ऑफ यू आर, सो ऑल ऑफ यू हैव अ चांस. आई विल नॉट डिसवेड यू इन एनी इन दिस. सो कभी भी आप लोग कभी भी अप्लाई कर सकते हो आफ्टर यू कंप्लीट योर ग्रेजुएशन. उसके बाद क्या आपको व्हाट एल्स, डिपेंड करता आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई करोगे. क्लेरिकल, पीओ, इन सब चीजों के लिए जिस किस्म के एग्जाम्स होते हैं वो डिफरेंट होते हैं, पर्टिकुलरली इन अ पब्लिक सेक्टर बैंक. पब्लिक सेक्टर बैंक में पोस्ट के लिए द स्टैंडर्ड ऑफ सो वो सब आपको यू विल हैव टू वर्क वेरी हार्ड. बैक कंप्यूटर का बेसिक नॉलेज होना चाहिए, ये सब आपको पता होगा तो तभी जाके आप अप्लाई कर सकते हो. सो तीन चीजें होंगी, एक तो आपकी ग्रेजुएशन क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, आपकी एज लिमिट होनी चाहिए नॉट मोर देन 25 to 30, वेदर यू अप्लाई डिपेंडिंग ऑन वेदर यू अप्लाइंग फॉर अ क्लेरिकल और अ प्रोबेशनरी ऑफिसर पोस्ट, हो गया वो. और तीसरा बेसिक स्किल सेट जो होता है कंप्यूटर का, बेसिक आपको पता होना चाहिए क्या है. तीसरी चीज, यू हैव टू प्रिपेयर अ रिज्यूमे. हर एक बंदे के पास एक रिज्यूमे होना चाहिए, एक कवर लेटर जिसमें आप लिखेंगे कि आप इस पोस्ट के लिए क्यों अप्लाई करना चाहते हो. ठीक है, और आपके पास ये सब इस पोस्ट के लिए अप्लाई करने के लिए क्या सब है, काइंड ऑफ स्किल्स डू यू हैव टू अप्लाई. हम जब हम किसी का व्यू लेते हैं हम देखते हैं वो कितना कॉन्फिडेंट है उसके पास. आई एम टॉकिंग अबाउट पर्टिकुलरली अबाउट रिटेल ब्रांच बैंकिंग पीपल बिकॉज व्हाट लुक्स लाइक माय वन. हेलो बुशरा, योर वॉइस इज ब्रेकिंग अगेन. या आई कैन सी द कमेंट्स. आई एम ट्राइंग टू काइंड ऑफ एडजस्ट. दिस इज द प्रॉब्लम विद 2G. आई थिंक राइट नाउ इट्स फाइन. आई मीन इज इट ओके नाउ. एनीबॉडी प्लीज, इफ एनीबॉडी कैन नॉट हियर मी क्लियरली जस्ट पुट इन अ रिमार्क इन द चैट बॉक्स. Yeah. Okay, looks like nobody has a problem. So,
अपना रिज्यूमे प्रिपेयर करिए. उस रिज्यूमे आप में आप लिखेंगे कि आप किस जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं, आपके पास क्या टेक्निक और स्किल सेट्स हैं, कंप्यूटर की कितनी नॉलेज है, ये सब आप लिखिए. टू टॉक अबाउट रिटेल ब्रांच बैंकिंग में भी यूजुअली टेक कॉन्फिडेंट स्मार्ट पीपल जिनको पता होती है कि when they speak it should lose out confidence. बात करने के टाइम पे पता चलना चाहिए कि ये दो लोगों के साथ बात कर सकता है. बिकॉज रिमेंबर बैंकिंग इज टोटली इट्स अ वेरी वेरी पीपल्स जॉब वेर यू हैव टू कॉन्टिन्यूसली इंटरैक्ट विद पीपल, स्पेशली रिटेल ब्रांच बैंकिंग. यू हैव टू कॉन्टिन्यूसली इंटरैक्ट विद पीपल, सो एनश्योर कि यू आर अप टू स्पीकिंग टू पीपल. देर आर पीपल, मेनी ऑफ अस हु आर वेरी शाई, हु डोंट लाइक इंटरैक्टिंग विद पीपल. बट इन ऑर्डर टू गो इनटू बैंकिंग, एनश्योर कि आप इस इनहिबिशन को पीछे छोड़ दें. आपके पास वो, आप कॉन्फिडेंटली बात करें, श्योर होके बात करें. यू हैव टू बी वेरी स्मार्ट एंड कॉन्फिडेंट. दैट्स ऑल आई कैन से अबाउट इट. Shyness apni piche chhod dein if you want to go into retail branch banking. So while preparing a resume, put all these jo bhi aapki khasiyat hai wo usme dalein, usme usko highlight kare. Jab tak aap apne aap ko highlight nahi karenge na, aap log believe me, we do not grow in life if we do not sell our skill sets properly. It happens across all careers, and this it's the same with banking. Apni jo bhi khubi hai, but whatever speciality you have, highlight their speciality, and you can do that particularly in a resume so that you get selected. Okay, so once you qualify, you meet the criteria, you have the resume, then comes ke ab aapko kaise apply karna hai. Apply karne ke liye usually agar aap dekhoge public sector banks mein kya hota hai, public sector banks mein ek नोटिफिकेशन निकलती है यूजुअली. पब्लिक सेक्टर मतलब जिनका गवर्नमेंट का स्टेक जिनमें हो, जैसे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, जैसे जम्मू एंड कश्मीर बैंक, स्टेट बैंक ऑफ महाराष्ट्र, इन सब में चलता है. उन पोस्ट के टाइम पे क्या होता है, एम आई ऑडिबल? या हेलो. हाँ, उन टाइम पे एक पब्लिक नोटिफिकेशन निकलती है कि आप लोग ये इस डेट पे एग्जाम कंडक्ट हो रहा है, आप जाके एग्जाम देकर आइए. उस एग्जाम में क्या क्या आएगा, उस एग्जाम में मैथमेटिक्स, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, जनरल इंग्लिश एंड जनरल अवेयरनेस, ये सब चीजें आपको मोती हैं. मगर बैंकिंग में भी ये सब चाहिए होगा. आई हैव स्टार्टेड माय बैंकिंग जॉब, मैंने वो टेस्ट क्वालिफाई, आपका सिलेक्शन होगा एक इंटरव्यू के लिए. यू ऑल विल सिट इन एन इंटरव्यू, और इंटरव्यू में एक दो तीन लोग भी हो सकते हैं, और इंटरव्यू की बहुत लेवल्स भी हो सकते हैं. फर्स्ट लेवल, सेकेंड लेवल. फर्स्ट लेवल यूजली एचआर लेता है, फिर उसके बाद जो भी बिजनेस होगा या जो भी जिस भी डिपार्टमेंट में आप जा रहे हो उस डिपार्टमेंट के लोग होंगे. वो आपसे इंटरव्यू में पूछेंगे कि वो देखेंगे कि आप कैसे बात करते हो, आपका पेरेंट्स कैसा है, आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स कैसी है, आप रूड तो नहीं हो, आपका एटीट्यूड तो ठीक खराब नहीं है. ये ट्रस्ट मी, पीपल हु टेक योर इंटरव्यूज, दे अंडरस्टैंड ऑल दीज नुआंसेस इन अ बॉडी लैंग्वेज ऑफ अ पर्सन. तो वो ये सब देखेंगे कि आप जिस रोल के लिए अप्लाई कर रहे हो, आप उसके लिए फिट भी हो काम करने के लिए. सो प्रिपेयर फॉर द फर्स्ट फॉर दिस अपने क्वालिटेटिव जो अभी आपका रिटन एग्जाम. अब आप बोलेंगे रिटन टेस्ट के लिए आप क्या कर सकते, दीज आर द सेम बुक्स जो आपको ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए चाहिए होती हैं, ISKS के लिए जो किताबें चाहिए होती हैं, उन्हीं सब की. या MBA जब आप स्टार्ट में करते हो, अगर आपने MBA चूज किया तो एक जो एग्जाम होता है वो भी इसी, दिस इज द काइंड ऑफ एन आउटलाइन दैट उसमें भी होता है, मैथमेटिक्स, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, जनरल इंग्लिश, या बैंकिंग एग्जाम्स में भी बिल्कुल. तो कोई भी जाके आप कर सकते हो, किसी कोई भी किताब खरीद सकते हो. आजकल बहुत फैशन में है कि आप लोग जाके किसी कोई इंस्टीट्यूट है वो आपको उसके लिए कोचिंग कर रहा है, मगर नेसेसरी नहीं है. आउट ऑफ एक्सपीरियंस मैं बोल रही हूँ, घर पे भी अगर एक डेढ़ महीने की पढ़ाई हो सके, ये किताबें पढ़ी जा सके इन पब्लिक सेक्टर, क्योंकि पैन इंडिया लेवल पे एग्जाम होता है, तो
अगर पब्लिक सेक्टर में जा रहे हो तो 3 महीने कम से कम, 3 to 4 महीने प्रिपेयर करें इन इस रिटन टेस्ट के लिए. अगर आप लोकली कर रहे हैं किसी प्राइवेट सेक्टर, और अब आप बोलेंगे ये पब्लिक सेक्टर बैंक की सारी बात करें, प्राइवेट सेक्टर में यूजुअली देयर आर वेरियस सर्टिफिकेशन निकल सकती है. Your voice is breaking again. आप आ जाओ, ठीक है, आपके लिए ऐसा भी हो सकता है. तो देयर आर वेरियस वेज. फिर उसके बाद वहां हेलो ट्राइंग टू एडजस्ट. हेलो हेलो या नाउ इट्स बेटर. हेलो नाउ इट्स बेटर. सो डू यू वांट मी टू स्टार्ट अगेन? आई थिंक यू कैन स्टार्ट विद, यू वर टॉकिंग अबाउट nowadays there's a fashion of people going into coaching okay. Institutes. Yeah. There is no point of, I cannot say there is no point. People can go to coaching institutes for bank for preparing for exams. Magar zaruri bhi nahi hai. Do ya teen mahine ghar pe acche se padhe to theek hai. इन किताबों को खरीदें, 3-4 किताबें उनमें प्रैक्टिस करते रहें तो आपको आ जाएगा. न्यूज सुना करें कंटिन्यूअसली एंड इम्प्रूव ऑन योर कम्युनिकेशन स्किल्स. ये सब करेंगे तो आपको बैंकिंग में आ जाएगा. ऐसा कुछ भी नहीं है कि कोई, जब हम बैंक ज्वाइन करते हैं तो हम यूजुअली कहते हैं कोई बैंकर पैदा नहीं होता है, बैंकर धीरे धीरे इंसान बनता है. आप भी धीरे धीरे बैंकर बन जाओगे अगर आपने चूज किया. मगर ये है कि आप लोगों को इंश्योर करना है कि आप वो रिटन टेस्ट क्वालिफाई करें और आप इंटरव्यू में, यू हैव टू बी एक्सेप्शनल इन योर इंटरव्यू. दे शुड नॉट थिंक अबाउट नॉट टेकिंग यू. So be very, क्योंकि एक lot of people get selected in written test. उसके बाद वो sieve off हो जाते हैं, मतलब छानी जैसी बनती है और उनको interview में बाहर निकाला जाता है फिर. So two things, prepare for your written test, but prepare more for your interview. Okay? So I think that's about it that I wanted to talk about banking. Is there anything else that you wanted to ask me? I think I'm throwing this open for a Q&A now. So scholars, if you have any questions, please type them in the chat box. We have one from Bilal Ahmed Tantri who wants to ask, is finance still a good career? Okay, jab tak paisa hai Bilal, finance is always a good career. As long as there is money in the market, it is a good career. Because there will be people who will need your advice, who will need your skill set, your expertise in managing their money. So it is always going to be a good career option. Plus, how many of us are going to become a doctor or an engineer? That. Number three, it is a good career option for people who are open to speaking to people. It is not a good career option for people. Retail branch banking in particular is not a good option for people who do not want to talk to people. ठीक है? So ये तीन चीजें आप ध्यान में रखें. जब तक मार्केट में पैसा है, फाइनेंशियल इंडस्ट्री इज गुड. Secondly, अगर आप बात करना चाहते हैं लोगों से, only then it is good for you. Otherwise, it can become like a noose around your neck कि मैं कैसे इसमें से बाहर निकलूं. Okay, Basirat has asked me a question कि bank job के लिए कौन सा stream चाहिए? Do you want an honest answer? आप engineer हो, आप banker बन सकते हो. आप Yeah, Bushra, your voice is breaking. Can you please repeat the answer? कोई particular ये नहीं चाहे. Yeah, banking के लिए you can be a banker at any point in time. My brother is an engineer. He wants to join the bank, but the banks particularly देखते हैं कि MBA कौन है, एडमिनिस्ट्रेशन या इकोनॉमिक बैकग्राउंड क्यों है. जब आपके पास ये सब चीजें होती है, ये वाला स्ट्रीम होगा मैनेजमेंट या इकोनॉमिक्स का, तो आपके लिए आसान Your voice is breaking again. I mean,
see, not very clear. When you've done management and business administration, or you have done your MSc in economics or commerce. I don't know why. Hello? Is it clear? Yeah, it's better. Hello? Yeah. Somebody, Basirat, I hope she has got her answer, or he, I'm not sure. Okay, does a person need some special skill set to be in the audit? Haan. ऑडिट में यूजुअली सीएस को लेते हैं बेटा जिन्होंने चार्टर्ड अकाउंटेंसी पढ़ी होती है. दे हैव टू बी एक्सेप्शनली गुड एट एक्सेल क्योंकि उनका सारा काम एक्सेल में होता है. सो टू थिंग्स दे वुड रिक्वायर पीपल हु हैव अ बैकग्राउंड फ्रॉम सीए यूजुअली जाते हैं इसमें ऑडिट डिपार्टमेंट में. पीपल हु हैव एन एक्सेलेंट एक्सेल जिनका बहुत अच्छा होता है वो भी जा सकते हैं ऑडिट में. और तीसरी चीज यूजुअली इंटरनल ब्रांच बैंकिंग से भी लोगों को लेते हैं जो मतलब हम जैसे हमारे बैंक में है देयर इज एन इंटरनल जॉब बॉट. जो बंदा ऑपरेशंस में बहुत अच्छा हो जिसको बैंकिंग की नुआंसेस बिल्कुल अच्छे से पता हो जिसने कभी ज्यादा मिस्टेक्स नहीं की हो ऑडिट वाले उसको भी प्रेफर करते हैं. सो स्पेशल स्किल सेट यू विल रिक्वायर अ वेरी स्ट्रॉन्ग होल्ड ऑन एक्सेल. यू विल रिक्वायर वेरी गुड नॉलेज ऑफ द बैंकिंग इंडस्ट्री क्या है आजकल की रेगुलेशंस. और all the more if you're preferred, all the more if you have a background from chartered accountancy. Somebody has asked me, what are the types of accounts in banks? Ek hote hain saving accounts, jin mein aapko interest milta hai. Matlab aapne apne saving account mein paisa rakha, usme aapko 3.5% ka interest milta hai. Dusra hota hai current account, jo aapke business ke liye chalta hai. Usme paisa rakhenge bhi to koi problem nahi hai. Hoga to theek, nahi hoga to theek, magar usme aapko koi interest nahi milta hai. Kyunki usme transaction zyada hoti hai, bank ko usko maintain karne mein zyada paisa lagta hai us account ko. Isliye usme interest kuch nahi milta hai. Tisra type of account hai fixed deposit accounts. Fixed deposit, aapne bank ke paas paisa rakha 5 saal ke liye. 5 साल के लिए, 3 साल के लिए, 1 साल के लिए. आई मीन द टेन्योर ऑफ कीपिंग अ डिपॉजिट इज फिक्स्ड. आप 1 साल से पहले अकाउंट नहीं निकाल सकते, पैसा नहीं निकाल सकते, निकालेंगे तो उसमें इंटरेस्ट का लॉस हो जाएगा. ऐसा है. एम आई ऑडिबल उज़मा निसार? यस यू आर ऑडिबल. ओके, सो फिक्स्ड डिपॉजिट वो है. फिक्स्ड डिपॉजिट में आपको एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए पैसा रखना पड़ेगा, इंटरेस्ट रेट ज्यादा मिलेगा, लेकिन पहले निकालोगे तो इंटरेस्ट रेट बहुत कम मिलेगा, सो नुकसान हो जाएगा. और ये होता है, दीज आर द बेसिक टाइप्स ऑफ अकाउंट्स, सेविंग, करंट एंड फिक्स्ड डिपॉजिट. इसके अलावा बैंक एनआरई एनआरओस के भी अकाउंट खोलता है. एनआरई मतलब नॉन रेजिडेंट इंडियन जो होंगे उनके भी अकाउंट्स खोलता है, या एक्सपैट्स जो होंगे उनके भी अकाउंट्स खोलता है. दीज आर द बेसिक अकाउंट्स दैट आई एम टॉकिंग अबाउट दैट यू नीड टू नो. Okay, Rabia, what are the necessary documents a person requires to open an account? You will have to visit a bank for that, but I'll tell you for your knowledge. Aapke paas ek basic identity proof zaruri hai, ek photograph zaruri hai, identity proof or address proof. जिसपे आपका फोटो भी हो और आपका एड्रेस भी हो. ये पासपोर्ट हो सकता है, आधार कार्ड हो सकता है, ड्राइविंग लाइसेंस हो सकती है. अगर आइडेंटिटी कार्ड ये सिर्फ है, अगर सिर्फ पैन कार्ड है तो नहीं चलेगा, कुछ एड्रेस प्रूफ जरूरी होना चाहिए. Look, who is Talib Fayaz? Talib Fayaz has asked me ki loan kyun hum zarur samajh, what is the dark side of giving out loans? Talib, loans are necessary. Loans have been given since times immemorial. Pehle wo baniye lete the, ya the Jews used to give the loan. Wo kya karte the, wo loan kabhi itmasne nakhay wasanza. Wo kya karte the, wo karte the ki wo aapko se 10 rupaye dete the और हमेशा इंटरेस्ट ही लिया वापस लिए जाते थे, और कभी प्रिंसिपल खत्म ही नहीं होता था. लोन्स आर नेसेसरी टू रन बिजनेस इन दीज टाइम्स एंड प्लेसेस, द टाइम्स दैट वी लिव इन. लोन्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, एंड इट इज मोर इम्पॉर्टेंट फॉर अ बैंक टू रन सक्सेसफुली, क्योंकि जो वो इंटरेस्ट लोगों से कमाते हैं वही तो डिस्ट्रीब्यूट करते हैं बाकी लोगों में. उसी से तो गवर्नमेंट भी लेता है वो पैसा, और फिर अपने वेलबींग, जो भी लोगों का वेलबींग के लिए काम होता है, एक्सक्यूज मी, वो करते हैं. सो लोन्स आई थिंक आर वेरी इंपॉर्टेंट. इट एवरीथिंग हैज अ डार्क साइड. वी कैन नॉट नॉट डू थिंग्स बिकॉज इट हैज अ डार्क साइड टू इट. देर आर पीपल, गुड पीपल एंड बैड पीपल. बैड पीपल विल डू इट फॉर द बैड नीड्स. और हमेशा ऐसा नहीं होता है कि केयरलेस. बैंक्स विल कम आफ्टर पीपल हु डू नॉट रिपे लोन्स. वो इम्पाउंड करते हैं प्रॉपर्टी, कार्स,
शेयर्स, ये सब चीजें बैंक बंद कर देता है. आपने दिवाला सुना होगा, समबडी वेंट बैंकक्रप्ट, सम ऑर्गेनाइजेशन वेंट बैंकक्रप्ट, सम पर्सन वेंट बैंकक्रप्ट, दैट इज बिकॉज अ बैंक सीजेस देयर प्रॉपर्टीज, कब्जा कर लेता उनकी प्रॉपर्टीज पे क्योंकि उन्होंने उनका लोन नहीं दिया होता है. बट कीपिंग द डार्क साइड असाइड, प्लीज डोंट डेल्व इनटू दैट. लोगों में अच्छाई और बुराई तो हमेशा रहेगी, उस वजह से काम करना थोड़ी छोड़ देंगे. Okay, how do banks earn profit? Kuratulan is asking me, how do banks earn profit? Beta, through loans, mostly through loans. And what does a bank do? Hum log logon ka paisa jo hamare paas deposits aate hain, hum wo dusre log jinki zarurat hoti hai unko dete hain, unse interest rate zyada lete hain. Mostly profit usi se aata hai. The higher the loans, the better it is for the bank. Aur banks kya karte hain? Bank अगर के बैंक के पास सरप्लस पैसा होगा, वो इन्वेस्ट करते हैं गवर्नमेंट के पास, गवर्नमेंट उनको उस पैसे पे इंटरेस्ट देता है. दिस इज हाउ अ बैंक अर्न्स प्रॉफिट. एनीबॉडी एल्स? हाँ कुरत, वाज आई ऑडिबल नाउ? या यू वर ऑडिबल. इज देयर एनीबॉडी एल्स हु वांट्स टू आस्क अ क्वेश्चन? Oh, different types of commercial loans. Home loan hai beta, car loan hai, credit card is a type of loan. We give personal loans, we give loan against properties, we give loan against securities, we give loans to people who need businesses against their I don't know, aap logon ko pata hoga jo unko tenders mile hote hain. So these are the different kinds of loans that we give to people. I don't think we have the time to go into details of all loans, but this is the, these are the basic types of loans. Rabia, I hope it was clear to you. Payroll card, as in, can you, Kurat, can you be clear about that question? Payroll card? Hello. I think we'll wait for Kurat to frame. Yeah, questions. I think we should. I can unmute Yunus Saab. He's been on the session. So, oh, he has. Yeah, he was there in the session. Unisab, you can unmute yourself. I think Unisab has already sent me a question which says, what are some of the skills that our scholars can develop to a better position themselves? First of all, Unisab, the Assalamu alaikum particular to you now. Acha, you have asked what are the skill sets that that all our scholars will require for this. Sabse pehle, you will require people to be good at communication if you want to join branch banking. And I'm speaking about branch banking because I work in branch banking. Aap log apna communication skill jitna bhi enhance kar sakte hain, kariye. Ye sirf is bank ke liye nahi hai, ya aap agar koi bhi aajkal career option choose karenge, it will help you. Improve your communication skill. Always find a way to put yourself better across to somebody else. Matlab, जब आप बात कर रहे हैं तो इंश्योर करें कि आप सामने वाला आपकी बात समझ रहा है पूरी तरह से. दैट इज व्हाट आई मीन. यू हैव टू बी, पीपल हु गो इनटू ब्रांच बैंकिंग पर्टिकुलरली हैव टू बी वेरी कॉन्फिडेंट. दे हैव टू इंश्योर कि ऐसा ना हो कि वो खुद घबराए हुए लगे तो उनपे कोई ट्रस्ट ही नहीं करेगा कि पैसा इनके पास कैसे रखें. बी वेरी कॉन्फिडेंट. नंबर थर्ड, डोंट वरी अबाउट योर मैथ्स. अगर आप में से कोई बंदा कह रहा है कि मैं मैथ्स में ठीक नहीं हूं और बैंकिंग में नहीं जा सकता हूं, आजकल वो बैंकिंग नहीं है, आपको हिसाब हाथ से नहीं लगाना है. बट इसका मतलब ये भी नहीं है कि आप मैथ में कुछ हो ही नहीं. बेसिक मैथ की स्किल जरूरी है, फाइनेंस की बेसिक स्किल्स जरूरी है, वो सब पता होना चाहिए तभी जाके आप बैंकिंग इंडस्ट्री में कर सकते हैं. मगर इट शुड नॉट डिसवेज यू फ्रॉम फॉलोइंग योर करियर बिकॉज यू आर नॉट एक्सेप्शनल इन मैथ्स. ठीक है. Fourthly, I think आपको सबको बेसिक कम्युनिकेशन के बारे में, ना एक्सेल के बारे में पता होना चाहिए, कंप्यूटर के बारे में पता होना चाहिए, कंप्यूटर कैसे यूज होता है. बैंकिंग में आजकल सबसे ज्यादा
ईमेल का एक्सचेंज बहुत ज्यादा होता है. देयर इज अ लॉट ऑफ एक्सचेंज ऑफ, हमें प्रेजेंटेशंस बनानी पड़ती हैं, हमें एक्सेल में काम करना पड़ता है. सो ये सब चीजें आपको आनी चाहिए. प्लस टू गो इन टू बैंकिंग इन द बिगिनिंग, जो मैंने आपको कहा, आपको जरूरी है कि आपको वो एक रिटन एग्जाम क्लियर करना है. वो हर एक बैंक लेगा आपसे एक रिटन एग्जाम, जिसमें आपको क्वांटिटेटिव टेक्निक्स का सवाल होंगे या जनरल अवेयरनेस के सवाल होंगे. ये सब चीजें आपको पता होनी चाहिए. इंग्लिश के सवाल होंगे, मैथमेटिक्स के कुछ सवाल होंगे. ये सब चीजें, प्रिपेयर योर सेल्फ फॉर दैट एग्जाम. आई होप दैट इज दैट आंसर्स योर क्वेश्चन, यूनुस साहब. Ji, it does answer my question. Thank you very much for your time, Bushra. Ji, it excellent session. You know, we sincerely appreciate your time, and you know, it was very enlightening. I mean, for all of us, basically, so at least for myself. I hope I have been able to impart any knowledge that I had to the scholars, and if at any time any of these scholars want my personal number and want to talk to me about banking and finance, please feel free to give it to them. I'll be delighted to help them in any ways that I can. Thank you, everybody. Thank you, Bushra. I would like to thank you for the session on behalf of the entire KEI team. And there's something I would want to add that, you know, I've often, I mean, one of my uncles is also in banking, and I've known how much taxing the job is. And being a woman, you're an inspiration to all the women in Kashmir who, you know, who think that having a tough job, especially in a private bank, and then you've made a name for yourself. You're literally one of the most spoken about names in the HDFC in Kashmir. So you're a complete inspiration for all of us. And thank you. Thank you for being here, and thank you for giving us your time. Thank you, Saba, for those kind words, and for all the women in this group. Never consider yourself, never consider being a woman an impediment in your career. Kabhi aisa nahi dikhana kyunki main ek ladki hu isliye kaam karungi. Inshallah, you will succeed, all of you. Thank you so much. Thank you so much for having me, everybody. Thank you. Thank you, scholars. I hope you had a nice session. It was a very informative session. Thank you, Bushra, once again. And Allah Hafiz. Allah Hafiz. How do I get out of this? Leave.